आज सुबह जब हम अपनी फ़िश को खाना देने के लिए गए तो हमें अपने टैंक के अंदर एक अजीब प्राणी देखने के लिए मिला। आप देख रहे होंगे ये वही है। ये अजीब तरह से मूवमेंट कर रहा है। पहले तो लगा हमें कि ये सांप का बेबी है, लेकिन हमारे टैंक के अंदर सांप आया कहाँ से। फिर लगा ये ईल फिश हो सकती है, लेकिन हमने तो अपने टैंक के अंदर ईल फिश ऐड ही नहीं की थी, तो फिर ये कहाँ से आ गया। और ये बहुत फास्ट मूवमेंट कर रहा था, कुछ भी कह पाना और समझ पाना मुश्किल था। हमें लगा कि हो सकता है हमारी फ़िश को कोई नुकसान पहुँचा सकता है, लेकिन इसकी मूवमेंट इतनी फास्ट भी नहीं थी कि हमारी फ़िश को पकड़ सके, लेकिन हमारी फ़िश को ये हार्म कर सकता है। आप देख पा रहे होंगे ये फ़िश के मूवमेंट करने पे उनकी तरफ अटैक करता है, आप देख रहे हैं। और ये कभी ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर भाग रहा था, इसलिए हमने इसे अपने टैंक से निकाल दिया है। प्लीज़ आप कमेंट्स कीजिए ये